हेलो माय सी टेक्नीशियन। आज हम 3 BHK का पाइपिंग करने के लिए आए थे। तो आप देख सकते हो ये पूरा हॉल का पाइपिंग है जो सीलिंग से जाके पूरा डक्ट में ले जाने का है। उसका आउटडोर का पैसे दिया हुआ है और रूम का दोनों एक ही साथ में आ रहा है। ये पाइप है, अभी सीलिंग बनाएगी, सीलिंग में चुभ जाएगा तो दिखने वाला नहीं है। उस हिसाब से हमने उसका पाइपिंग किया है। देखो फिनिशिंग देखो आप। उसके बाद ये सेकंड बेडरूम है, ये थर्ड बेडरूम, देखो सब बेडरूम भी आ गए। उस हिसाब से पाइपिंग किया है हमने। आप देख सकते हो ये पूरा बाहर का है। ओके, ये बाहर का लुक है। ऐसे वीडियो देखने के लिए सब्सक्राइब कीजिए। थैंक यू।